तो आज ही बच्चा एक एरोप्लेन लेकर आया और उसे धक्का देकर चलाने लगा, लेकिन इससे वो काफी ज्यादा थक गया, इसलिए वो मेरे पास आया और ऑटोमेटिक चलने वाले एरोप्लेन बनाने को कहने लगा। इसलिए मैंने कार्डबोर्ड को कैंची से काटकर ऐसे 3 पीस ले लिए और उन तीनों को कुछ इस तरीके से चिपकाने बाद एक ड्रोन मोटर लेकर उसके सामने लगा दी। फिर एक पीस ऐसा काटा और उसे इसके ऊपर लगा दिया। इसके बाद 2 पीस इस साइज के लिए और एक एक करके दोनों को भी उसके ऊपर चिपका दिया। इसके बाद ऑन ऑफ का स्विच लिया और उसे साइड में चिपका दिया। फिर एक 3.7 वोल्ट की बैटरी ली और उसे इसके अंदर डाल दिया। इसके बाद ऐसा फैन लेकर ड्रोन मोटर के आगे लगाने बाद उसके नीचे 2 पहिए लगाए और अब बनकर तैयार है हमारी देसी एरोप्लेन। इसको चलाने से पहले आप इस वीडियो को लाइक कर दीजिए। और जब इसे जमीन पर छोड़ा तो ये बहुत ही तेज स्पीड से दौड़ने लगी। जब बच्चे को दिया तो वो भी बहुत खुश हो गया।